हाय फ्रेंड, मेरा नाम है संजीव और आप मुझे देख रहे हो संजू विद अंजू चैनल पे। और इसका नाम है आरव। आरव हाय करो, हाय करो, हाय करो। आप इसको भी देख रहे हो संजू विद अंजू चैनल पे। आज हम दोनों बाप और बेटा मिलके करने वाले हैं इसकी मम्मी पे और मेरी वाइफ पे बहुत तगड़ा प्रैंक, यानी कि एयर हॉर्न प्रैंक। आज हम इसकी मम्मी को इतना इरिटेट कर देंगे, इतना हॉर्न बजाएंगे उनके कानों में कि उनके रोंगटे खड़े हो जाए। कैसे बजाएंगे? ऐसे। तो अब इस वीडियो को एंड तक देखना, बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि आपको सबको पता है इसकी मम्मी कितनी मम्मी कैसे गुस्से वाली है। इसकी मम्मी कितनी गुस्से वाली है। और जब हम उसके कानों पे बजाएंगे हॉर्न तो उसका क्या रिएक्शन होगा, तो वीडियो को पूरा देखो तभी तो पता चलेगा। तो इस वीडियो को पूरा देखना। अब हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं उनके ऊपर। बाय कर दो, बाय कर दो, बाय। A few moments later. No, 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 no. सोते हुए पैर पे जा रहे उसके सर पर है, सर पर है दिमाग। है पता चल रहा है ना कितनी तेज लगती है। हाय। अब मम्मा के ऊपर करेंगे हम दोनों प्रैंक। देखो आरव, तुम्हारी मम्मा वहां पे सफाई कर रही है। आरव, ये देख, आरव बजा रहा है। आरव, और इसमें से आरव बजा रहा है ना? आरव ने बजाया है। पूछ आरव किसने बजाया ये? बजाओ। ये देखो आरव बजा रहा है। वो तो नहीं जाती, आरव बजा रहा है। अब कौन बजा रहा है? अब कौन बजा रहा है? हाँ? चलो। क्या कर रही है? लिखने रहा। जाले। पागल इंसान। Oh no! Hey! Oh no! Oh no!
खतरनाक लग गई है आजकल। दिमाग नाम की चीज है। क्या हो गया, मजाक ही तो कर रहा था। Oh no! Oh no! पागल है क्या? Oh no! Oh no! क्या दिमाग नाम की चीज है? Hey! Oh no! Oh no! कैसा लगा? कैसा लगा? कैमरे लगाए? आपके ऊपर प्रैंक हो रहा था। बहुत Oh no! दोस्तों कैसा लगा ये प्रैंक? ये वाला प्रैंक, अगर ये वाला प्रैंक अच्छा लगा तो क्या करना है, इस वीडियो को शेयर कर देना ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक, और चैनल पे नए हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। इस वीडियो को लाइक कर देना, कोई अच्छा सा कमेंट कर देना, ताकि हम आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे प्रैंक बनाते रहे। प्रैंक कैसा लगा, हम बड़े दिनों बाद आए मगर जोरदार है ना दोस्तों। अब प्रैंक रोज आएंगे क्योंकि जो हमारी प्रॉब्लम थी वो हो गई है सॉल्व। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। आपका दिन